चल रहा है भाई। वापस ले लूं? नहीं इतना गहरा नहीं है ये। बहुत पानी भर गया यार। ये सीधा, इस पर खड्डा नहीं है फिर। चैनल वाले भी खड़े हैं। पूरे कराची में इनको यही रोड मिला था करने के लिए कवर। पानी की फ्लो तो देखो कैसा तेज आ रहा है। ये इधर का भी पानी जमा हो जाता है इधर। जी ये नहीं चाय पे ना। मुझे ऐसा लग रहा है हम इस्लामाबाद घूम रहे हैं। ऐसा रोड तो मजा भी है। और ट्रैफिक भी ऐसा है। हाँ। नहीं तो हम इसका ना फिर शापता से आए ना। मार मार दिए बेचारे। फिर लेट हो जाएंगे। तो कह रहा अगर आप लेट हो गए आप इंटरव्यू दे रहे, लेट तो हो ही रहे हैं। इंटरव्यू तो हो जाए, वरना इंटरव्यू के लिए आपको लगा ऑफ। वो बोला मुझे पहुंचना पड़ेगा, फिर चेक करूँगा, फिर आपको बुला लेंगे। वो भी नहीं पहुंचा अभी तक। नहीं, अब मैं इस कपड़े में भी पहन के दिए हैं मैं इंटरव्यू के साथ। मैं उसको बोलूँगा भाई अब सैटरडे और सैटरडे फिर ऑफ नहीं हमारा होगा। स्कूलों में सही छुट्टियाँ देती हैं इस मामले में। रात को छोटी बहन ड्रामा देख रही, उससे मैंने ना फ़ोन ले लिया। बोला आपने सुबह स्कूल जाना, फ़ोन वापस कर दो। वापस कर दिया, 10 मिनट बाद आ गया। हम जब भाई मेरी छुट्टी है, आपने तो ऑफिस जाना ना, आप सो जाओ, मुझे फ़ोन दे दो। अच्छा भाई स्कूल वाले भी सही ड्रामा लगा रहे हैं उनका। अभी बहन वाला कोई भी नहीं पहुँचा। मैं तलाल को दोबारा फ़ोन